चल भाई, जा रहा हूँ मैं मीटिंग के लिए, ठीक है। अरे सुनो, हाँ। शुभ काम के लिए जा रहे हो तो भगवान के आगे ना हाथ जोड़ते हुए जाना। भगवान फिर अच्छा करते हैं सब कुछ। अच्छा करते हैं। हाँ। तेरे को पता है, मैं जब तेरे से शादी करने आया था ना, हाँ। तो पूरी बारात लेके मंदिर गया। आधे पौन घंटे वहां पे पूजा चली, अच्छा। खूब मिन्नतें मांगी, मन्नतें करी, सब कुछ किया। भगवान ने क्या किया मेरे साथ? क्या किया? भरोसा उठ गया मेरा। अब जा रहा हूं मैं मीटिंग के लिए।